आज देख ही लेते हैं सबसे ज्यादा अच्छी लगने वाली चॉकलेट कौन सी है। मुझे लगता है ये वाली चॉकलेट सबसे अच्छा है, लेकिन उसे देखने से पहले बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड करता है। अरे वाह, इस चॉकलेट को खाकर मजा आ गया।